तो जय श्री राम भाई सभी को, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो भाइयों देख लो हमारे राम जी का झंडा और उसके नीचे ही सनसेट हो रहा है। इससे बड़ी बातें क्या हो सकती हैं। जहाँ राम जी वहाँ सूर्य भगवान उपस्थित है। और यहाँ हमारा मिट्ठू। गाइस मिट्ठू अभी दिख नहीं रहा है। ओए मिट्टू। तो गाइस आज मैं आप सभी को अपने शहर से इंटरव्यू करवाना चाहती हूँ, सॉरी इंट्रोडक्शन दिलवाना चाहती हूँ। भाई माइंड मत करना मेरी बातें। तो आप सभी देखिए हमारा इलाका। वाह क्या खूबसूरत नज़ारा है जय राम जी की। और ये भाई साहब यहाँ पे मस्ती करते हुए। ए मिट्टू ये इतना तेज भाग रहा है कि मैं इसका वीडियो भी नहीं ले पा रही हूँ। तो गाइस ये देखो आप सभी हमारे शहर को। वो तो आप लोगों ने देखा सनसेट हो गया है, तो इससे आप लोग लगा सकते हैं पता कि अभी कितना टाइम हो सकता है। वो हमारे हनुमान जी का मंदिर। गाइस यहाँ से पूरा नहीं दिखेगा क्योंकि ये थोड़ा सा इधर साइड में है, इसीलिए। ये भाई साहब यहाँ पे आ गए। भाई तू थकता नहीं है मिट्टू? ए मिट्टू अभी पैरों जा रहे थे बोलते हुए, इसीलिए थोड़ा देख रहा है। तो गाइस ये पेड़ बहुत पुराना है। आप लोगों को मैं बता देती हूँ कि ये इतना पुराना पेड़ है ना, जब मेरे नाना नानी यानी कि मेरी मम्मी लोग जब छोटी थी तब से ये पेड़ यहीं पे उपस्थित है और अभी तक टूटा भी नहीं है। तो ये देखो गाइस मिट्टू। और ये है हमारा राजमहल। वैसे तो सभी को अपना घर राजमहल ही जैसा लगता है, बट मेरे को अलग ही लगता है। अब ये थोड़ा सा नीचे से मैं आपको दिखाऊंगी आगे से, तो फिर आप देखोगे तो अच्छा लगेगा। इधर देखो गाइस, आंटी लोग बैठकर लूडो खेल रही हैं। लोग बुढ़ापे में भजन करते हैं, ये लोग लूडो खेल रही हैं। वाह। तो भी मस्त एकदम हवा वगैरह चल रहा है। आप लोगों को बैकग्राउंड म्यूज़िक थोड़ा एकदम क्लियर नहीं सुनाई दे रहा होगा, इसीलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत तेज़ हवा चल रहा है गाइस। और ये हमारे मिट्टू चलते हुए टहलते हुए। मिट्टू तुम लाइफ में रुकना मत कभी, मतलब यहाँ पे रुक जाओ, आगे मतलब लाइफ में कभी मत रुकना। ये मेन तो नहीं कर लिया। मिट्टू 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 आ जाओ इधर। इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, मेरे हाथ पे आ जाओ मिट्टू। मिट्टू मेरे हाथ पे आओ, कम हियर कम हियर, आ जाओ। भाई ये तो थोड़े देर के लिए आया था। ये पीछे ना भजन वगैरह चल रहे हैं, शाम के वक्त और सुबह के वक्त भजन वगैरह चलते हैं गाइस यहाँ पे। ऐसे मैं आप लोग को बता देती हूँ कि मैं बिहार से हूँ। छोरे हरियाणा वाले मार देंगे लठ वगैरह वगैरह। वाह उड़ने की कोशिश की जा रही है। तो गाइस आप लोग को बता दूं कि ये क्यों नहीं उड़ता है।
गाइस जब मैंने इसे लिया था तो इसका पंख, हमें नहीं पता था कि इसका पंख उन लोगों ने तोड़ दिया है। फिर बाद में जब हमने इसको, एक बार क्या हुआ था कि ये छत पे इसका पिंजड़ा खुल गया था, तो ये उड़ा नहीं, मतलब हम लोग को लगा, पहले तो मम्मी को लगा कि ये सच में उड़ गया है। फिर इसको 3 घंटे बाद मम्मी जब देखने आई तो ये छत पे मेरे उस पे इस पे जाकर, वहाँ पे एक रखा हुआ है पट्टिया, वहाँ पे जाकर बैठा हुआ था वो। तो फिर हमने देखा, फिर हमने इसे घर में खोला तो ये भी वो नहीं उड़ पाया। तो हमने उसी दिन से इसे जान लिया कि ये उड़ नहीं पाएगा। तो भाई ऐसे नहीं करना चाहिए किसी भी पक्षी के साथ, इस तरह से किसी भी पक्षी के पंख को ना काटें। ये बहुत इनके लिए मतलब दुखदायक होता है। ये बार बार मैं इसे नोटिस कर रही हूँ, बार बार ये पेड़ की तरफ देख रहा है, उड़ने की कोशिश कर रहा है पर उड़ नहीं पा रहा है। हम तो राम जी के भक्त, हम इसकी, जब तक ये ज़िंदा रहेगा तब तक हम इसकी सेवा करेंगे। ए मिट्टू, ठीक है एवरीवन, तो ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। जय श्री राम, राम राम भाई सभी को। अब मिलते हैं अगले ब्लॉग में।